का टॉप लोडेड सैमसंग का सेमी टॉप लोडेड वॉशिंग मशीन था, जो कि ड्रेन सिस्टम इसका अंदर से ख़राब हो गया था। हमने जुगाड़ से इसे बना दिया। ये देखिए ड्रेन हो रहा है पानी, और इसमें ये किया है हमने, ये किया है, और ये देखिए ड्रेन इसका सिस्टम काम कर रहा है। ठीक है।